Assalamualaikum everyone, welcome to you all. आज हम लोग फिर दोबारा एक gathering, एक meetup के साथ हैं. This is a session as we have the investment conference going on currently, and this is the second day that is going. I think remarkable and with incredible memories because आज काफी सारे sessions हुए हैं on the multiple topics because we have the 12 different domains that the investment is covering and all these domains have the great speakers. उसके अलावा पिछले आज हम लोगों के पास हुई है for the different startups, different SMEs and after that I think this is the for today this is the last session. And the guests we have all are, I think, they are great personalities by face. सारे आयोग जान गए होंगे that कौन कौन है हमारे साथ. और topic जो हम लोगों ने आज रखा है that's about the precision engineering. That is one of the vertical of our core. जो 12 हम लोगों के verticals हैं उनमें से एक हमारे पास precision engineering है. So I would like to handle this to Mr. Vakas. Sir, please carry on this. वालेकुम सलाम. कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं? सबसे पहले तो मैं वेलकम करूंगा अपने गेस्ट का. ठीक है, हमारे साथ आज मौजूद है मोहम्मद अली तोसी. ठीक है, सैयद मुरीद अब्बास साहब हमारे साथ हैं, उनके साथ बाबर अजहर बाबर जहूर साहब हैं, फरहान जावेद और तहा फखर हमारे साथ. आज का हमारा टॉपिक है, उसके ऊपर आज डिस्कशन करेंगे इंशाल्लाह. हमारा जो टॉपिक है वो प्रिसिशन इंजीनियरिंग है. उसके ऊपर जो थॉट है, सबसे पहले मैं दावत देता हूं मोहम्मद अली तोसी को, वो आके कुछ अपने जो थॉट्स हैं वो शेयर करें. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आई होप यू आर ऑल फीलिंग वेल. अच्छा, सबसे पहले ना मैं बात अपना इधर से शुरू करूंगा कि प्रिसिजन इंजीनियरिंग है क्या. और ये मैं कोट करूंगा इस वक्त 2018 में हॉफमन और जैंग ने कहा था कि प्रिसिजन इंजीनियरिंग इज द डिसिप्लिन दैट एनकंपसेस the design, development, fabrication and measurement of parts of a mechanical, optical or electrical system in which in software or fixtures and other structures. Jaise ke precision instrument machine should be able to function or perform at a high accuracy that is many orders of magnitude smaller than the size of the instrument or machine itself. Or it's critical that these such accuracy and performance are repeatable and stable over a designated period of time. Precision engineering also involves the generation of new knowledge bases and creation of new technologies which will advance the innovation such as machines, instruments and systems. So ye basically main start is se karna cha raha tha ki precision engineering hai kya, or it's very important to for us to actually understand this basic so that we can actually stay within the topic and we understand and very clearly understand ki precision engineering jo hai ek aisi cheez hai jo ke kuch logon ka khayal hai ki this is only related to defense industry. ha defense industry ke defense production mein precision engineering bahut zyada hai. aapki jo aerospace industry hai usme precision industry bahut zyada kaam bahut zyada hai, high precision kaam hai. aapki automobile mein high precision kaam hai, magar iske alawa bhi bahut sare और सेक्टर्स हैं जहाँ पे प्रिसिजन इंजीनियरिंग का रोल है. और हम अपना जो हॉराइज़न है वो ब्रॉड करना चाहते हैं. वी वुड लाइक टू टॉक अबाउट द डिफेंस इंडस्ट्री एंड वी वुड आल्सो लाइक टू टॉक अबाउट द जनरल इंडस्ट्री वेयर वी आर मोस्टली ऑपरेट इन. और अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं एक मिसाल दे दूँ उसकी. एक मैंने ब्रिटिश एयरोस्पेस में 2007 में
फार्नब्रो में मैंने एक ट्रेनिंग अटेंड की थी, और उस ट्रेनिंग में जो ट्रेनर था उसने हमें तस्वीर दिखाई। उस तस्वीर में एक जापानी था वर्ल्ड वॉर टू से पहले का, और एक उसमें अंग्रेज था वर्ल्ड वॉर टू से पहले। दोनों के पास नीचे ना एक डब्बा था, और वो उसने हमें कहा कि यार ये डब्बे में ना चीज़ एक ही है, सिर्फ रंग का डिफरेंस है। उस वक़्त जापानी भी 30 मिनट में बनाता था, और जो ब्रिटिश था वो भी 30 मिनट में बनाता था। आज वो कहता है कि जापानी 5 मिनट में बना रहे हैं, और हम जो हैं ब्रिटिश, क्योंकि मैं आई वॉज रिप्रेजेंटिंग द ब्रिटिश डिफेंस इंडस्ट्री, और वो खुद भी ऑब्वियसली ब्रिटिश डिफेंस इंडस्ट्री का था, तो हम लोग अभी भी इसको 30 मिनट में बना रहे हैं। तो उसने एक सवाल पूछा था झंझोड़ने के लिए कि हम इनका मुकाबला कैसे करेंगे, और दूसरी एक बात ये है कि हम क्यों सर्वाइव करें अगर ये हमारा कॉम्पिटेंस लेवल है। तो ये हमें सबको बेसिकली एक कहना चाह रहा था, एक झटका दे रहा था हमें डिफेंस इंडस्ट्री के सब कॉन्ट्रैक्टर्स को कि यार ये शायद ये आखिरी हमारा चांस है, अगर हम इसमें रह गए ना तो हम दुनिया में इरेलीवेंट हो जाएंगे। और सच्ची बात यह है कि आप लोगों को भी पता है और ज़्यादातर लोगों को पता है कि डिफेंस इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा लुक्रेटिव होती है। तो इसमें इसमें जो है ना एक्यूरेसी और प्रिसीजन, लो कॉस्ट, और उसमें प्रोसेस इम्प्रूवमेंट, कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट, कीप ऑन एक्चुअली मेकिंग योरसेल्फ बेटर, ये बहुत ज़रूरी है। बाबर साहब को मैं आगे से मैं आई वुड एक्चुअली लाइक टू हैंड इट ओवर टू बाबर साहब। बाबर साहब आप प्रिसीजन इंजीनियरिंग के बारे में कुछ बोलना चाहेंगे? अच्छा, मैं भी एग्जांपल से बात करूंगा। देखें, खलाई शटल जाती है, खलाई शटल जिसको हम कहते हैं एयर स्पेसशिप, ज़मीन से आसमान पे, चांद पे जाती है। अच्छा, उसके अंदर कई हज़ार टाइप्स ऑफ पार्ट्स हैं। आप एक नट बोल्ट को एक पार्ट ले, अगर उसका एक नट बोल्ट सही ना लगा हो तो डू यू रियली थिंक कि वो कई हज़ार किलोमीटर का सफ़र तय करके चांद पे जा सकते वो शटल। सो दिस इज़ एक्चुअली वन ऑफ द एग्जांपल ऑफ प्रिसीजन इंजीनियरिंग। उसके बगैर पॉसिबल ही नहीं है कि वो ज़मीन से आसमान पे या किसी भी जगह पे ये जा सके, या फिर आपकी सेटेलाइट्स जो दुनिया पे, दुनिया से ऊपर, ज़मीन के ऊपर से खला में चल रही हैं, उनकी प्रिसीजन इंजीनियरिंग उसके अंदर इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व थी जिस वजह से वो कई सालों से मदार में गर्दिश कर रही है। वरना वहाँ तो किसी भी किस्म का दस दस हो सकता है ना। सो दिस इज़ वन ऑफ द कहते हैं ना प्राइम एग्जांपल ऑफ प्रिसीजन इंजीनियरिंग आफ्टर द डिफेंस इंडस्ट्री। सो यू आर वेरी राइट। अच्छा, इसके बाद अगर मैं ऐड करूँ तो हमारी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री भी प्रिसीजन इंजीनियरिंग की वजह से बहुत सी चीज़ें कर पा रही है, जो कि हमारे यहाँ थोड़ा सा इस पे ज़रा फुकदान है, लेकिन हम बहुत सी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमें ये समझ आती है कि विदाउट प्रिसीजन ये काम चल नहीं सकता। मैं सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की ये आपके फेसबुक और इन चीज़ों की बात नहीं कर रहा। आपकी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होती हैं टू मैनेज योर मशीनरी। जिस तरह मुरीद साहब आई होप टेक्सटाइल के बारे में बताएंगे, इसी तरह और बहुत सी इंडस्ट्रीज़ हैं। तो इनके अंदर जो इस्तेमाल होने पार्ट्स, होने वाले पार्ट्स हैं, अगर वो जस्ट इसी तरह हल्के फुल्के पार्ट्स लगा दिए जाएँ, उनके अंदर प्रिसीजन ना हो, तो जो हम रिज़ल्ट उनसे हासिल कर रहे हैं वो हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सी चीज़ों में इंसानी जान का ख़तरा है। जहाज़ की एक और एग्जांपल है कि जहाज़ आपका जो बोइंग या जो आपके एयर बसेज हैं, उनके अंदर भी प्रोसीजन रखी जाती है कि उसका मेटल कितना हो ताकि हवा में उड़ सके, उसका फाइबर ग्लास हो हवा के साथ, उसको बाहर का एटमॉस्फेयर कितना -60 डिग्री से भी ऊपर चला जाता है जब जहाज़ ऊपर एक खास स्टेज पे पहुंचता है। तो ये सारी रिलेटेड टू दिस प्रिसीजन इंजीनियरिंग है, और ये आउटकम्स हैं उसकी, इसके बगैर गुजारा नहीं है। तो मैं तो सादी सादी ये एग्जांपल्स दूँ। जी बिल्कुल, बहुत इंटरेस्टिंग बात है। बल्कि आपने जहाँ बात की है, अभी पिछले ही हमारा जो लिफ्ट पाकिस्तान पिछले साल जो हुआ था, उसमें एक डॉक्टर साहब आए थे, मुझे एकदम से उनका नाम याद नहीं है, उन्होंने बताया था कि वो जो डॉक्टर साहब थे उन्होंने बताया था कि वो अब कॉम्पोजिट मटेरियल, हाई ग्रेड कॉम्पोजिट मटेरियल इस्तेमाल करना शुरू हो गए हैं। बल्कि वो माशाल्लाह बोइंग में भी कहते हैं कुछ जगहों पे इस्तेमाल हो रहा है, और हम लोग भी इस्तेमाल कर रहे हैं मुख्तलिफ जगहों पे, और माशाल्लाह बलिस्टिक लेवल कॉम्पोजिट मटेरियल भी आ गया है।
जिसकी लाइफ ज़्यादा है मेटल से और जिसकी वेट कम है, और जब आप इस तरह की चीज़ों में कम वेट होगा तो ऑब्वियसली इट वुड बिकम फास्टर, तो वो पाकिस्तान में भी हो रहा है इस तरह का काम। खैर, और पाकिस्तान में माशाल्लाह इतना काम हो रहा है जो कि हम बिकॉज ऑफ दैट सेक्टर इट नेवर कम्स अ लॉट ऑफ इट नेवर कम्स ऑन इन द मीडिया, मगर काम हमारे यहाँ भी बहुत हो रहा है। अक्सर लोग कहते हैं कि यहाँ रिसर्च नहीं होती, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत रिसर्च होती है और बहुत अप्लाइड हो रही है। और जहाँ तक, क्योंकि मेरे कुछ साथ के लोग थे जो कि डिफेंस प्रोडक्शन में थे, हम बहुत सारी चीज़ों में बहुत आगे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम बहुत सारी चीज़ों में बहुत पीछे हैं मगर बहुत सारी चीज़ों में बहुत आगे भी हैं। तो खैर, मुरीद साहब के पास मैं चाहूँगा कि मुरीद साहब आप अपना थोड़ा सा प्लीज ऐड योर टू सेंस इनटू दिस। थैंक यू अली भाई, बड़ी अच्छी पावर भाई ने, अली भाई ने बात की। मैं एक ले मैन में अगर आप लोगों को समझाऊँ तो देखें, ये दर नाम से बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा आपको, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन और इसकी हर जो है ना, हर इंडस्ट्री में, मैं टेक्सटाइल की रिसेंटली टेक्सटाइल से मैं एग्जाम्पल देता हूँ कि देखिए, टेक्सटाइल में जो प्रोसेस होते हैं आपके, डिफाइंड होते हैं आपके सारा जो एक तो प्रोसेस है, अगर वो सर्टिफिकेशन की जो प्रोसेस जो है, आपने किसी एक प्रोसेस को आपने जब स्लाइस करते हैं और उसको स्लाइस करके जब ऑटोमेशन में लेके जाते हैं तो वो ऑटोनोमस जिसे हम मोड कहते हैं आप प्ले मैन में, तो वो अगर नहीं होगा तो हम मिनिमम टाइम में मैक्सिमम क्वालिटी प्रोड्यूस नहीं कर सकते। और उधर उस प्रोसेस में आपका कहीं पे कोई चीज़, कहीं जैसे उसने बताया कि नट बोल्ट आपका एक फ्लाई शटल में गलत लग गया, तो आप डिजास्टर आप सोच सकते हैं उसका। तो यहाँ पे भी डिजास्टर जो है वो उस लेवल का हो सकता है कि अगर आपकी पूरी 50,000 आपने निकालने हैं, फर्ज करें आपको कहीं बाहर से ऑर्डर मिला हुआ है और 50,000 यूनिट्स आपके एक उसमें जब लगे हुए हैं एक मशीनरी उसमें, तो अगर वो थोड़ा सा भी कॉलर का साइज या उसकी प्रिंटिंग का साइज इधर उधर हो गया, तो प्रिसाइजली अगर उसको आपने डिफाइन नहीं किया हुआ तो क्या होगा, वो आपका पूरा वेस्टेज हो जाएगा और वो नुकसान आपका ऐसा है जो आप अनबेरेबल है। तो जो शुरू की अगर आप थोड़ी सी वर्किंग कर लें, अगर आप किसी चीज़ की, अगर आप आज देखें टेक्नोलॉजी IoT इंडस्ट्री आप उठा के देख लें, अगर आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान में तो नहीं बाहर ज़ाहिर है सब माशाल्लाह रहे हैं, आप कहीं भी किसी बिल्डिंग में वॉक थ्रू होते हैं तो उस बिल्डिंग में जब आप वॉक थ्रू होते हैं तो सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली इट्स गोइंग टू बी ऑन, क्योंकि पीछे पूरी एक ऑटोमेशन प्रोसेस डिफाइन हुआ होता है प्रिसाइजली। तो वो कब उसने कौन सी वाली लाइट को ऑन करना है, कब उसने TV को ऑनलाइन करना है, ये सब जो इंजीनियरिंग है, ये ऑटोमेशन इंजीनियरिंग का जो पूरा प्रोसेस है वो प्रिसिजन जिसमें इंजीनियरिंग में आता है, तो ये हमें हर फील्ड में डिफाइन करना है। और शुरू में लगता हुआ कि जैसे बहुत बड़ी कॉस्ट है, जैसे अली भाई ने कहा है कि काम हो रहा है लेकिन वो आइडेंटिफाई नहीं कर रहे, वो जो काम हो रहा है वही मसला है कि हम शुरू की शायद कॉस्ट देखते हैं, अगर हमने इस चीज़ को अडॉप्ट नहीं किया। तो मैं हमेशा एग्जाम्पल देता हूँ, हम फिर नोकिया से कितनी बड़ी कंपनी थी लेकिन उसने चेंज को और ऑटोमेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, तो आज वो हिस्ट्री बन के रह गई। तो इसी चीज़ को मैं हम आगे डिस्कस करते रहेंगे, जाहिर है क्योंकि हमने इसको एक जेनरिक फॉर्म में, हम चाहते हैं कि एक ले मैन जो है इसको सही तरीके से समझे, क्योंकि इसको सिर्फ इंजीनियरिंग की हद तक ना लेके जाए, क्योंकि जैसे अली भाई ने माशाल्लाह अपना एक्सपीरियंस बताएंगे, क्योंकि इन्होंने सिक्स सिग्मा या जो बेल्ट इन्होंने उसमें लिया है, तो वो क्या है, वो प्रोसेस क्या है, तो वो आपको ये डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। अच्छा जी, बिल्कुल, जिस तरह अभी मुरीद भाई ने बात की है अबाउट नोकिया के बारे में एग्जांपल दिया, सो बीइंग अ टेलीकॉम इंजीनियर आई बिलीव कि अगर आप ऑटोमेशन की तरफ नहीं जाते, प्रिसीजन की तरफ नहीं जाते, प्रिसाइज मेजरमेंट्स नहीं करते और उसके अकॉर्डिंगली नहीं ऑटोमेट करते, यू विल गो डाउन। बिकॉज हम लोगों के पास लाइक टेलीकॉम इंजीनियर जितनी भी हम लोगों के पास कम्युनिकेशन कैरी ऑन हो रही है, इवन हम लोगों के पास जो BTS की जो टावर्स होते हैं, ऊपर एंटीनास दे आर फिक्स देयर, तो उनकी डायरेक्शन ऑटोमेट करनी होती है और एडजस्ट करनी होती है सो दैट दे विल बी इन द लाइन ऑफ साइट, और उसके अंदर जितनी भी हम लोगों के पास डिवाइसेज आती हैं दे विल कम्युनिकेट हो। सो उसमें अगर आपका माइन्यूट से एंगल का भी थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है, आपकी कंप्लीट कम्युनिकेशन भी हो जाता है। और अब तो जा रहे हैं हम क्योंकि 5G 6G की तरफ जा रहे हैं, तो उसमें तो ये है कि आपके पास एक्यूरेसी और ज़्यादा आपको ज़रूरत पड़ती है। इन द सेम वे सेल में हम लोगों के पास डिवाइड हुआ होता है हमारा सारा स्ट्रक्चर,
तो सेल से आप एक सेल से सेकंड सेल में शिफ्ट करते हैं तो उधर आपकी कॉल ब्रेक डाउन हो जाती है इफ आपके पास प्रॉपरली स्ट्रक्चर डेवलप नहीं हुआ होगा. सो इन एवरी फील्ड दिस थिंग इज नेसेसरी कि हम लोगों के पास सही नॉलेज आई है. आई थिंक तुसी भाई जो है वो भी बात डिस्कस करेंगे क्योंकि हमारे पास लीन सिक्स सिग्मा जो है वो हाई सिमुलेशन से रेलेवेंट और बाकी आपके प्रिसीजन से रिलेटेड है. तो हर इंडस्ट्री के अंदर इस चीज़ की ज़रूरत है. आई थिंक पहले हम लोग बात कर लेते हैं लीन सिक्स सिग्मा के बारे में, देन वी विल मूव फॉरवर्ड. अगर इजाजत दे दें तला बोले. हाँ जी तला पहले बोल लें. तला कुछ पहले तला प्लीज. थैंक यू सर तुसी और ऑल अदर डिस्ट्रिक्शन गेस्ट. तो वैसे तो आपने सब पॉइंट्स इसमें क्लियर कर दिए. मैं सिर्फ इसमें ऐड करना चाहूँगा जैसे सर बाबर ने बात की कि हमें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर भी एज अ कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट स्टूडेंट या जो भी आपके एंटरप्रेन्योर तो उसके अंदर जो प्रिसीजन आपको बहुत ज़्यादा जरूरी होती है. आपके किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर आपके टेस्ट केसेस अगर कम्प्लीट ना हो और वो प्रिसाइज ना हो तो आपका जो है वो जैसे कहते हैं सॉफ्टवेयर किसी काम का नहीं रहता. सेम एग्जाम्पल गोज फॉर द टूल्स एंड टेक्नोलॉजी. जो हार्डवेयर की बात की जाए तो अगर आपका मैनिपुलेट करने के लिए कोई कैलिबर है और वो खुद प्रिसाइज नहीं है तो वो आगे डॉक्यूमेंट कैसे प्रिसाइज कर पाएगा. तो प्रिसीजन इंजीनियरिंग की बहुत ज़्यादा वैल्यू जैसे सर मुबीद ने बताया कि वो बड़े इलेबोरेट करके बताएंगे और बड़े एज अ लेमैन ताकि हम सब लोगों को प्रिसीजन इंजीनियरिंग के बारे में क्योंकि ये प्रोसेस है क्या. तो आई वुड लाइक टू हैंड ओवर सर तुसी एज वेल. सर आपकी बातों से ना मुझे एक याद आ गया. सन 2000 में ना एक टर्मिनोलॉजी सुनी थी पहली दफ़ा मैंने जिसको कहते हैं रिग्रेशन टेस्टिंग. रिग्रेशन टेस्टिंग. अच्छा मज़े की बात यह है कि जब मैं सरे गया था ना तो मेरे साथ एक लड़का था उसका नाम था मुनीर जमान. मुनीर जमान वॉज बॉर्न एंड ब्रेड इन यूके एंड ही वर्क फॉर द मिलिट्री. एंड मुनीर जमान ने एक ऑडिट किया था वाइल इन मिलिट्री. एंड आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट पाकिस्तानी मिलिट्री, आई एम टॉकिंग अबाउट दैट MOD जिसको हम कहते हैं यूके की. उसने ऑडिट किया था और एक स्पेस मिशन का ऑडिट किया था. तो उसके अंदर उसने एक उसका जो एक ऑडिट का एक ऑब्जर्वेशन थी वो थी कि जी आपने रिग्रेशन टेस्टिंग नहीं की फलानी चीज़ की. तो बड़ा उन्होंने उस वक्त कहा था कि हाँ यार ये कहाँ से आ गया है जी. इसने कह दिया जी छोटा सा यंग सब लड़का है और उसने कह दिया कि जी आपने रिग्रेशन टेस्टिंग नहीं की. और मज़े की बात यह है कि वो जो रिग्रेशन टेस्टिंग ना करने का जो रिज़ल्ट ये था रिग्रेशन टेस्टिंग ना करने का जो रिज़ल्ट ये था कि वो सेटेलाइट ऊपर गया, स्पेस मिशन ऊपर गया एंड इट ब्लू अप जस्ट बिकॉज अ स्मॉल थिंग. अब आप सिर्फ ये सोचें एक छोटी सी चीज़ आपने छोड़ दी है अपने प्रोसेस में, बिहेवियर ऑफ द प्रोसेस में एक छोटी सी चीज़ छोड़ दी है और उसको आपने ओवरलुक कर दी है और उस ओवरलुक करने की वजह से कितना बड़ा नुकसान होता है बाज़ औक़ात. और अच्छा आई वुड लाइक टू नाउ कम मैं लीन सिक्स सिग्मा की तरफ आना चाहूँगा जो अमरीत भाई ने बात की थी लीन सिक्स सिग्मा की. बेसिकली लीन सिक्स सिग्मा में इट इज़ आप साइंटिफिकली वेस्टेज कम करते हैं, आप फ्लो को तेज़ करते हैं, आप एक्यूरेसी और प्रिसिजन को बेहतर करते हैं. आप बड़े प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसका छोटा रूट कॉज ढूंढते हैं और उसके छोटे रूट कॉज को फिक्स करते हैं और उसको फिर आप पूरे ऑर्गेनाइजेशन में सही कर लेते हैं और वो साइंटिफिक मेथडोलॉजी यूज़ करते हैं. तो लीन सिक्स सिग्मा का ये जो एक ओवरऑल मेथडोलॉजी है उसकी बात करूँ तो ये है. इसके अंदर बेसिकली डिफरेंट स्किल सेट लेवल्स हैं. येलो बेल्ट है, ग्रीन बेल्ट है, ब्लैक बेल्ट है और मास्टर ब्लैक बेल्ट है. मास्टर ब्लैक बेल्ट इज़ द एक्सपर्ट लेवल स्किल सेट और मास्टर ब्लैक बेल्ट आप तभी बनते हैं जब आपने ब्लैक बेल्ट कर लिया होता है. ब्लैक बेल्ट के बाद आपने काफ़ी कोर्सेज कर लिए होते हैं, उसके बाद आप मजीद ट्रेनिंग लेते हैं, आप साबित करते हैं कि आपकी ब्लैक बेल्ट की प्रोफिशिएंसी कैसी है और आप इस काबिल हैं कि आप ब्लैक बेल्ट को भी ट्रेन कर सकते हैं और उसके बाद वो आपको ट्रेन करते हैं एडवांस स्किल्स में. एडवांस स्किल्स के बाद वो फिर आपको मास्टर ब्लैक बेल्ट देते हैं. तो ये एक अलग सर्टिफिकेशन होती है. तो अल्हम्दुलिल्लाह 2019 में मैंने मास्टर ब्लैक बेल्ट कर लिया था गेम चेंज से यूके से. तो वहाँ पे मुझे जिसने ट्रेन किया था वो जनरल इलेक्ट्रिक का ट्रेन था मास्टर ब्लैक बेल्ट. और हाँ मेरे जो प्रोजेक्ट्स थे वो दो मुख्तलिफ मास्टर ब्लैक बेल्ट्स ने वेट किए थे कि हाँ भाई ये इस काबिल भी हैं इसके प्रोजेक्ट्स के वो उसको हम के इसको समझें कि ये इसको हम आगे लेके जाएं. तो खैर कहने का मतलब ये है कि प्रिसीजन एक्यूरेसी और प्रिसीजन किस तरीके से होती है. एक्यूरेसी और प्रिसीजन इस तरीके से करने की कोशिश करते हैं कि आपकी जो डिफेक्ट लेवल है वो 3.4 डिफेक्ट्स हों पर मिलियन अपॉर्चुनिटीज. ठीक है. और ये कंट्रोल इसी तरीके से होता है वेरिएबिलिटी को कंट्रोल करने के लिए. वो जो हमने स्टैट्स में पढ़ा होता है ना
कि स्टैंडर्ड डेविएशन की एक वेरिएशन हमने पढ़ी होती है, स्टैटिस्टिकल कंट्रोल इतना कर लेते हैं कि आपकी जो कंट्रोल लिमिट्स के अंदर आप रहें और आपकी वेरिएबिलिटी बहुत कम हो। जब आपकी वेरिएबिलिटी बहुत कम होगी तो ऑटोमेटिकली आपकी प्रिसीजन बेहतर होगी। और सच्ची बात यह है कि प्रिसीजन इंजीनियरिंग में तो बात कुछ ऐसे आपके क्वालिटी स्टैंडर्ड्स होते हैं जिसमें आपका 3.4 पर मिलियन अपॉर्चुनिटीज भी टू मच, तो उसको उससे भी बेहतर करना पड़ता है। सच्ची बात यह है कुछ जगहों पे उसको उससे भी ज़्यादा बेहतर करना पड़ता है। और जो सबसे बड़ा हमारा जो प्रॉब्लम है जो कि पूरी दुनिया में है और हमारे यहाँ भी वैसे ही है, वो हमारा वेस्टेज का है। और एक और चीज़ जो प्रॉब्लम है कि जो कि हम ना बाज़ात कॉम्प्लेक्सिटी को सॉल्व करने के लिए मज़ीद कॉम्प्लेक्स बना देते हैं उसको। हमें कॉम्प्लेक्सिटी को सॉल्व करने के लिए सिंप्लिसिटी चाहिए। Yes. और एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जब हम को मैसेज चेंज कर रहे होते हैं ना, तो वी ऑल्सो नीड टू चेंज आवर माइंडसेट्स। यस। और प्रॉब्लम ये है कि यू कैन एक उनके नाम मैं भूल गया हूँ इस वक्त, तो उन्होंने एक बात कही थी, इट्स हार्ड टू एक्चुअली सॉल्व अ प्रॉब्लम यूजिंग द सेम माइंडसेट व्हिच क्रिएटेड दैट प्रॉब्लम। तो yes, अगर आप yes. एक उसी माइंडसेट को लेके आप चलेंगे आगे तो वो होगा, उसमें प्रॉब्लम्स आएंगी। और एक बड़ी खूबसूरत बात जो अभी हमारी थोड़ी देर पहले बाबर साहब और मुरीद साहब से हमारी हो रही थी, तो हम ना बाज़ात स्टैंडर्ड्स अप्लाई करते हैं या टूल्स अप्लाई करते हैं जस्ट फॉर द हेक ऑफ इट। यस, देयर शुड बी अ रैशनल बिहाइंड व्हाई आर वी यूजिंग समथिंग। देयर हैज टू बी अ रैशनल व्हाई वी आर यूजिंग समथिंग एंड वी नीड टू गो टू द लेटर्स, वी नीड टू एक्चुअली यूज दैट रैशनल। और बल्कि मैं उनको थोड़ी देर पहले बात ही कर रहा था कि जी मैं क्रिटिकल सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी में बात कर रहा था, ब्रायन लव था मेरा एमडी, ब्रायन लव ने कहा यार मेरी बात अंग्रेजी में उसने तकरीबन यही बात कर ली थी, कहते तुसी क्या रंगबाजी कर रहा है, 16 डायग्राम में ये काम हो जाता है, तुम कह रहे हो उसका भी प्रोसेस लिखा जाएगा, इसका भी प्रोसेस लिखा जाएगा, इसका भी प्रोसेस लिखा जाएगा, ऐसे होगा ऐसे होगा, यार ये मैंने 16 डायग्राम बनवा के कहीं से ये काम करा लिया था, यू मेकिंग इट टू कॉम्प्लेक्स। और फिर एक और मुझे याद है कि मैं आप लोगों को देने से पहले एक बात करना चाहूँगा कि मैं 2011 में ना अजाइल के दो आए थे ट्रेनर्स आए थे आपके बे एरिया से सैन फ्रांसिस्को, उनमें से एक बंदे के साथ मैंने टाइम ज़्यादा गुजार लिया था, तो उसने एक बात कही थी, उसने बड़ी एक ये पता की बात है समझने की बात है, उसने कहा था डिज़ाइनिंग इज़ इम्पॉर्टेंट नॉट द डिज़ाइन डॉक्यूमेंट, क्रिएट द डिज़ाइन डॉक्यूमेंट After shipment for compliance, मेरे तो पैर में से जमीन ही निकल गई, मेरे पैर में से जमीन निकल गई। मैंने कहा ये क्या बात करती है भाई, ISO कैसे होगा, CMM, मैंने कहा CMM, ISO, मैं ये मैं वो, मैंने ये किया हुआ है, ये कैसे हो सकता है, हम PCI, सिक्योरिटी स्टैंडर्ड, ये वो। आगे से उसने कहा भाई तुम्हारे ना दो फरलांग पे ना, I2C में काम करता था उस वक्त, तुम्हारे दो फरलांग पे ना हेड ऑफिस के उसका वीज़ा का ऑफिस है, वहाँ मैंने इम्प्लीमेंट करा दिया, तुम उनसे ज़्यादा पढ़े हो, तुम उससे ज़्यादा सिक्योर हो, या तुम उनसे ज़्यादा क्वालिटी में बेहतर हो। अच्छा, तो फिर उसने एक बात कही थी कि गो फॉर द स्पिरिट नॉट द लेटर। फिर उसने एक चीज़ समझाई, कहता है यार अजाइल में ना आपकी चीज़ें हर वक्त बदल रही हैं, रियल लाइफ बदल रही हैं। कहता है आप सामने बंदे बिठा दो और डायग्राम बनाओ बोर्ड पे, इंस्टेंट कम्युनिकेशन का आपका वेस्ट ख़त्म हो जाएगा, इंस्टेंटली आपको पता चल जाएगा बाकियों को कि ये चेंज हो गया डिजाइन। तो आप असल में डिजाइनिंग कर रहे हो, आप वर्ड पे या फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं बना रहे मगर डिजाइनिंग कर रहे हो, डिजाइन रिव्यू भी कर रहे हो, वैलिडेट भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, मगर आप वो डिजाइन डॉक्यूमेंट की जो इटरेशंस पे आप टाइम जाया कर रहे होते वो नहीं होता। तो हमारे बहुत जरूरी है कि हम एक्यूरेसी लेके आए, हमारे बहुत जरूरी है कि हम जो बड़े प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए साइंटिफिक मेथड्स यूज करें, और हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम ये अपने आप को अडॉप्ट करें। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि इस वक्त हम COVID-19 की सिचुएशन से गुजर रहे हैं, जो हमारी इंडस्ट्री का जो रिकवरी प्लान है उसमें लीन सिक्स सिग्मा लाजमी है, क्योंकि आपने एक्यूरेसी लेके आनी है, आपने प्रिसीजन लेके आनी है, आपने अपने आप को सर्वाइवल फॉर द बेस्ट करना है। थैंक यू ज़ैनब, आई एम हम्बल्ड। वैसे मैं एक सादा सा आदमी हूँ, तो खैर मुरीद भाई और बाबर साहब भाई आप प्लीज़ टेक ओवर फ्रॉम मी, मैं काफ़ी बोल लिया।
अच्छा मैं दो चीजें करना चाहूंगा, एक तो हमने टोयोटा का नाम सुना हुआ है, टोयोटा इज अ वेरी बिग कंपनी, गाड़ियां बनाती है। आप अगर टोयोटा जापान को थोड़ा स्टडी करें, यू विल फाइंड वेरी इंटरेस्टिंग थिंग कि एजाइल इस्तेमाल करते हैं और प्रिसीजन इंजीनियरिंग इतनी ज्यादा है कि एक पार्ट जो ही उनकी फैक्ट्री में दाखिल होता है तो अगले चंद मिनट में वो गाड़ी का हिस्सा बन जाता है। दिस इज समथिंग वेरी वेरी इंटरेस्टिंग स्टफ। इससे होता ये है कि आपकी बहुत सी चीज़ें आपको वेयर हाउस नहीं करनी पड़ती, आप अपनी चीज़ें लगा के तो बस उसको निकालते हैं। सेकेंडली मेरा पास्ट का एक एक्सपीरियंस है, आई वुड लाइक टू शेयर विद माई फेलो पाकिस्तानीज, हमारे स्टूडेंट्स भी हैं, बहुत से लोग हैं उनके साथ। मुझे मेरे बॉस ने बुलाया हॉलैंड, मैं एक जगह जॉब कर रहा था इंटरनेशनल फर्म में। अच्छा, मुझे उसने एक टास्क दिया, उसने, और उसने कहा यू हैव वन वीक टू कम्प्लीट दिस टास्क। तो मैंने दिल में सोचा, मैंने कहा यार ये तो दो घंटे का काम है, ये क्या कर रहा है। अच्छा मेरे दिल में था तो मेरी तसल्ली हुई नहीं, तो मैं उसके पास गया, मैंने कहा मेरा ख्याल है कि तुमने थोड़ा सा ज्यादा टाइम दे दिया मुझे, दो घंटे का काम है, मुझे दो दिन दे दो, आई एम ओके, तो मैं इसको करके ले आऊंगा। तो उसने मुझे कहा कि नहीं तुम जाओ और एक हफ्ते बाद बात करेंगे इस टास्क। मैं मजे से आया और उसको टास्क को दो घंटे किया, लेकिन किया आखिरी दो घंटे में, हफ्ते के आखिरी दो घंटे में। और जब मैं उसके पास लेके गया टास्क, उसने मुझे हंस के देखा और उसने कहा आई थिंक यू स्पेंड टू आवर्स ओनली एंड माइट बी द लास्ट वन। अच्छा ये हमें समझ नहीं आती कि हमें जब टाइम दिया जाता है इस तरह का एक्स्ट्रा किसी टास्क में तो क्यों दिया जाता है। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हम एक काम को कंप्लीट तब करें जब वो प्रिसाइजली कंप्लीट हो, उसके अंदर प्रिसीजन हो, वो कंप्लीट होने के काबिल हो, वो दिखाने के काबिल हो। अगर मेरा काम कंप्लीट नहीं है और मैं अपने सीनियर को, बॉस को, किसी को भी दिखाता हूँ और झाड़ पूछ खा के वापस आ जाता हूँ और फिर कंप्लीट करता हूँ, दिस इज़ नॉट प्रोसीजर, दिस इज़ समथिंग वी नीड टू चेंज आवर बिहेवियर्स। तो मेरा ख्याल है कि हमें ये अपना जो इसकी ना थोड़े से नट बोल्ट टाइट करने पड़ेंगे, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये एक्सपीरियंस इसने मुझे सिखाया। ये एक्सपीरियंस थोड़ा सा पुराना है, मतलब एक 10-11 साल पुराना है, ये 11 साल पुराना है, लेकिन इसने मुझे एक लर्निंग दी कि आप काम को कंप्लीट करें। टाइम के हमेशा अगेंस्ट काम होता है, जो आपके टारगेट्स होते हैं टाइम के अगेंस्ट, लेकिन वो इतने अनरियलिस्टिक ना हो कि आप एक काम चार घंटे में करते हैं तो आप डिफाइन कर दें जी मैंने जल्दी जल्दी करना है दो में, या आप फिर उसी तरह कर दें कि जी मैंने लेट करना है मैं तो 10 दिन लूँगा। दिस इज़ नॉट राइट। ऑब्वियसली हमें रियलिस्टिक होने की ज़रूरत है। वो आज हम पढ़ते हैं ना एक चीज़, स्मार्ट, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रियलिस्टिक और टाइम फ्रेम, ये हमारा एक डेफिनेशन है कि हम कोई भी काम करें। सो मेरा ख्याल है कि ये चीज़ें हमें सामने रखने की ज़रूरत है। अच्छा मैं ज़रा दो मिनट लूँगा और मैं चाहूँगा कि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की तरफ हम आए। हमारे यहाँ एक बड़ा चैलेंज ये है कि हम बहुत से टूल्स को इस्तेमाल करते हैं सॉफ्टवेयर की पैकेजिंग के लिए, टेस्टिंग के लिए और कंटिन्यूस इंटीग्रेशन और कंटिन्यूस डिलीवरी के लिए। अच्छा सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में ना एक वर्ड इस्तेमाल होता है सर्विस डिलीवरी प्लेटफॉर्म। ये जिस प्लेटफॉर्म पे अभी हम ये कर रहे हैं काम, ये हमने नशर किया हुआ सारा प्रोग्राम YouTube पे चल रहा है, इस प्लेटफॉर्म के बहुत से कंपोनेंट्स हैं। इसमें कुछ सर्वर्स इन्वॉल्व हैं, कुछ सॉफ्टवेयर इन्वॉल्व है, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वॉल्व है, कुछ लोग इन्वॉल्व हैं जो सॉफ्टवेयर की डिबगिंग कर रहे हैं, कुछ लोग इन्वॉल्व हैं जो इसके अंदर रोज़ फीचर्स ऐड कर रहे हैं, कुछ इन्वॉल्व हैं जो इसके सर्वर्स को अप एंड रनिंग रखा हुआ है। अभी हम 6 लोग आए हैं, इन्हें शायद पता हो या ना हो कि इस वक्त कितने लाख लोगों ने ऑनलाइन होना है हमारे इस प्लेटफॉर्म में। तो ये सर्विस डिलीवरी प्लेटफॉर्म जो है, ये बड़ा एक किस्म का ना डिमांडिंग किस्म का सिनेरियो आजकल दुनिया में चल रहा है, तो हमें इसके अंदर भी कुछ पार्ट्स को इस्तेमाल करना होता है। तो मैं चाहूँगा कि अगर हम थोड़ा सा देखें कि जो दुनिया में मेथडोलॉजीज इस्तेमाल हो रही हैं, जिसको डेवॉप्स भी कहते हैं, और एक मेथडोलॉजी इस्तेमाल होती है CI कंटिन्यूस इंटीग्रेशन, CD कंटिन्यूस डिलीवरी, इसको फोकस करें। अच्छा इस डिलीवरी इन ये जो मेथडोलॉजी है, इसके पीछे टूल कोई भी हो सकता है। टूल को हम ये ना कहें कि जी फलाना टूल ही मस्ट है, उसके बगैर काम नहीं होगा, लेकिन हमें अपने इंजीनियरिंग के अंदर ये चीज़ें ऐड करनी हो। जब तक हम ये ऐड नहीं करेंगे, हम इन चीज़ों को नहीं लेके चलेंगे, हम चैलेंजेस का शिकार रहेंगे। ये बड़ा मसला है कि हमारे इंजीनियर्स बहुत अच्छे इंजीनियर्स होते हैं,
लेकिन उनके पास कुछ चीज़ों की कमी है। सबसे पहले तो स्किल सेट्स हैं वो एक तरफ फोकस्ड हैं। हम जब ग्रेजुएशन कर रहे होते हैं तो हम सारे ग्राफिक डिज़ाइनिंग को बहुत पसंद करते हैं, आई डोंट वाई, आई डोंट नो, शायद हमें अपनी तस्वीरें अच्छी करके फेसबुक लगाने का शौक है। खैर मेरे ज़माने में नहीं था फेसबुक, तो शायद ऐसा ही है। खैर उसके अलावा जो है हम वो टूल्स जो कि बड़े इजीली अवेलेबल हैं वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर हम ये फोकस कर लें उस वक्त कि मैंने जाना किस तरफ है। अभी देखें हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि IoT एक ऐसा कह लें कि फील्ड है जिसके अंदर हमें सॉफ्टवेयर प्लस इलेक्ट्रॉनिक्स हार्डवेयर दोनों के ऊपर काम करना पड़ेगा, और सॉफ्टवेयर की उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है। ये बड़ा ही आप कह लें कि चैलेंजिंग है। तो ये जो CI/CD के मैंने बात की है, इसके टूल्स को हम इस्तेमाल करें, इस प्रोसेस को इस्तेमाल करें, और ये देखें कि हम प्रिसीजन इंजीनियरिंग इसमें किस तरह ला सकते हैं। इसका मेरा मकसद कहने का बिल्कुल ये नहीं है कि मैं कोई नॉलेज को झाड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। देखें हमारा जो ये जो कोविड का और पोस्ट कोविड का जो इंशाल्लाह सिचुएशन होगी, तो हमारे पास सारी इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई, सारी इंडस्ट्रीज़ के अंदर हमें बहुत से प्रॉब्लम्स मिल रहे हैं। एक ही चीज़ है जो इस वक्त हमें उठा के ऊपर लेके जा सकती है, वो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। देखें हमारे डॉक्टर्स फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं, लेकिन अगर ये जो प्लेटफॉर्म्स पे हम काम कर रहे हैं, फेसबुक और ये वो, अगर ये इंजीनियर्स काम ना करें तो क्या ये कनेक्टिविटी के प्लेटफॉर्म, ये टेक्नोलॉजी के प्लेटफॉर्म अवेलेबल होंगे? इवन तो आप इसको छोड़ दें, ये बड़ा फैंसी काम है, आपकी कॉल करने के लिए एक GSM नेटवर्क चाहिए, तो वो GSM नेटवर्क भी तो कोई चला रहा है, और वो कितने प्रिसीजन से चला रहा है कि इतने वर्कलोड के ऊपर जब हर बंदा वर्क फ्रॉम होम कर रहा है तो वो उसको सपोर्ट कर रहा है। सो आई वुड लाइक टू से समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग कि हमें इस सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में सॉफ्टवेयर के मेथडोलॉजीज के ऊपर उन सारी चीज़ों को सीखने की, समझने की ज़रूरत है जो कि इस वक्त ज़रूरत है। अच्छा एक मैं लास्ट चीज़ ऐड करूँगा, अगर किसी को ये समझ नहीं आती ना कि यार मैं कौन से टूल्स को इस्तेमाल करूँ, तो हेयर इज़ अ टिप, आप जाएँ गूगल पे, आप सर्च करें जिस कंपनी में आप ड्रीम जॉब करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ जी गूगल में मेरी जॉब हो जाए, गो टू गूगल एंड सर्च फॉर योर जॉब, जॉब सर्च करें, यू विल फाइंड JD, JD के अंदर आपको वो 4, 6, 8, 10 टूल्स मिल जाएंगे, एंड स्टार्ट लुकिंग आफ्टर दोज टूल्स इन YouTube, दैट इज़ द बेस्ट वे। हर टूल की अपनी YouTube का ऑफिशियल चैनल मौजूद है जो हमें नॉलेज शेयर करेगा। और दूसरी चीज़ जो इम्पॉर्टेंट है, यू शुड हैव कम्युनिकेशन स्किल्स। मेरा गूगल में इंटरव्यू हुआ 2009 में, अंग्रेज़ी मेरी बहुत अच्छी थी तो रह गया। तो अंग्रेज़ी अच्छी होना भी ज़रूरी है इस वजह से क्योंकि आपने पाकिस्तान से बाहर लोगों के साथ काम करना है, और हमारा जो मेजर बिजनेस है, चंक है, वो वहाँ से ही आएगा सॉफ्टवेयर। पाकिस्तान में बहुत मार्जिन है, लेकिन हमें दुनिया से पीछे कट के नहीं रहना। तो मेरा ख्याल है कि हमें इन सारी चीज़ों को देखने की जरूरत है। सो दिस इज़ 2 सेंट्स फ्रॉम माई साइड। जी आपने माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बातें की हैं, और इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत इम्पोर्टेंट है। जी वकास भाई, जी ग्रेट बाबर भाई, आपने जैसे ऐड किया कि हर चीज़ आपको जरूरी है, अगर आपने डिसाइड कर रहे हैं आप किसी से लेके चलते हैं, अगर आप लेके चलते हैं तो आपको हर चीज़ को उसके मकाम पे रख के लेके चलना है। एंड मैं भी इनवाइट करूंगा सैयद मुराद अब्बास भाई को कि वो आए, वो ऐड करें। जी जी मतलब पावर भाई और अली भाई ने वैसे ही मतलब वो तो समंदर है, मैं तो समंदर में एक कतरा उसमें डाल रहा हूँ। और बाबर भाई ने बड़ी अच्छी बात कही है कि आप लोग ये ना समझे कि हम लोग अपनी नॉलेज झाड़ रहे हैं। हम यहाँ जो डिस्कशन कर रहे हैं ना, वो इसलिए कर रहे हैं कि हम भी कुछ सीख रहे हैं और आप लोगों को शायद वो मैसेज पहुंचा सके कि इसके पीछे मैसेज क्या है कि प्रिसीजन इंजीनियरिंग जो है, जिस तरीके से कहा है कि हर फील्ड में क्यों ज़रूरी है कि प्रिसाइसली अगर आपकी स्पेसिफिकली, जिस तरह अभी बाबर भाई ने एग्जाम्पल दी आपकी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की, जैसे IoT इंडस्ट्री की दी है, और फिर ये क्या है कि फिर उसके अलावा उन्होंने कहा कि कम्युनिकेशन स्किल्स भी। अब देखें हर चीज़ में ज़िंदगी के हम देखें ना तो शामिल है। अगर हम IoT वाली फील्ड में आज की चीज़ें इंटीग्रेटेड क्यों पाकिस्तान में तो अभी नहीं, लेकिन बाहर अब देखें ना कि ऑटो इंडस्ट्री जो है पूरी, अब वो शिफ्ट कर रही है आपकी
जो है वो सेल्फ ड्राइविंग पे, ठीक है ना, पायलट चल रहे हैं उसके, तो वो क्या है कि आपका हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की इंटीग्रेशन इस लेवल पे हो रही है कि अगर वो आपस में उनकी कम्युनिकेशन कहीं ब्रेक होगी तो क्या होगा, आप खुद सोच सकते हैं कितना बड़ा हादसा हो सकता है कि अगर 10 गाड़ियां आपकी ड्राइवरलेस चल रही हैं, ठीक है, और वो आपस में उनका कम्युनिकेशन कहीं भी ब्रेक डाउन हो जाए। तो हमारी टेक्नोलॉजी के पीछे इंजीनियर्स हैं ना, तो ये मतलब मेन चीज ये है कि आप ये ना समझे कि कोई एक नई चीज आ जाएगी तो पुरानी चीज खत्म हो जाएगी। आप अपनी उस जो पुरानी चीज में, हम अभी राशिद भाई के साथ भी हम ऑटोमेशन पे जो बात कर रहे थे कि किसी चीज को अगर आप ऑटोमेशन करते हैं, अब जैसे मेरा फिनटेक से भी एक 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 मेरा वेंचर है, और फिनटेक में आपको पता है कि सेकंड्स के हिसाब से पेमेंट इंडस्ट्री में आप पेमेंट गेटवे पे पेमेंट्स कर रहे होते हैं, तो आप खुद सोच सकते हैं कि एक माइनर, जिस तरीके से अली भाई ने बोला कि आपके एरर जो है हम जो निकाल रहे होते हैं प्रोबेबिलिटी के थ्रू और आपके स्टैट्स के थ्रू सारी चीजें, अगर आपकी माइनर सेकंड नीनो सेकंड कहीं पे भी ब्रेक आ गया, आपकी ट्रांजेक्शन वहां रुकेगी। और ट्रांजेक्शन फर्ज करें, अगर मेरी किसी ई कॉमर्स वेबसाइट पे मेरी ट्रांजेक्शन रुक गई है, मैं शायद दोबारा उनके पास नहीं जाऊंगा, हालांकि पीछे शायद टेक्नोलॉजी का कहीं हिच होगा। तो अगर किसी मतलब आप किसी भी इंडस्ट्री को उठा के देखें तो उस इंडस्ट्री में, अब आप नहीं जैसे फर्ज किया तो मैं एक एग्जाम्पल दूंगा, मैं बाहर था तो हमारे वहाँ पे प्रोक्योरमेंट का एक वो था, उस प्रोक्योरमेंट प्रोसेस में मतलब इतना डिले हो गया था क्योंकि वो उन्होंने मतलब प्रोसेस तो डिफाइन कर दिए थे लेकिन प्रोसेस की इजीनेस की मतलब कॉम्प्लिकेशन बहुत बना दी थी, जैसे अली भाई ने कहा, तो उन्होंने ये नहीं देखा कि हम इस प्रोसेस को और कितना अच्छा बना सकते हैं। बस एक प्रोसेस पहले से आया हुआ था और वो प्रोसेस भी था पेमेंट इंडस्ट्री से रिलेटेड, पीसीआई डीएसएस कंप्लायंस सर्टिफिकेट था। यकीन करें उस मुल्क में उस एक सेंट्रल बैंक की वजह से, आई डोंट वांट टू मेंशन द नेम, एक बैंक को ऑलमोस्ट $100 million का लॉस हुआ था 4 दिन में, ठीक है। आप खुद सोचे कि मतलब सिर्फ ये मैं एक पेमेंट इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ, और उसमें वो एक प्रोक्योरमेंट ऑफ सर्टिफिकेट था जो कि दे हैव टू अटैच विद देयर सर्टिफिकेट, क्योंकि अली भाई को पता है पीसीआई डीएसएस पे भी कर चुके हैं पेमेंट इंडस्ट्री में। तो अब ये देखिए ना कि हर फील्ड में मतलब आप वो बताएं, जैसे अली भाई ने बताया था कि डिजास्टर हो गया, तो हमें हर फील्ड के हर प्रोसेस को टेक्नोलॉजी के साथ प्रिसिशन के साथ किस तरीके से कि आपका वही वेस्टेज जो है आपका वेस्टेज कम हो, टाइम का वेस्टेज भी वेस्टेज है, आपका प्रोसेस का वेस्टेज है, आपका एचआर का वेस्टेज है, वो जितना कम होगा आपकी एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। और फिर अगर हमने वाकई मतलब जैसे कि हमने दुनिया से मुकाबला करना है, तो अगर हमारी सरकार की कम्युनिकेशन, लास्ट मेरे सेशन में एक सवाल आया था, सर आप उर्दू में सेशन करें क्योंकि हम सब पाकिस्तानी हैं, हमें अपने कल्चर को बढ़ाना चाहिए। मैंने कहा जी मोर देन वेलकम, हमें अपने कल्चर को बचाना चाहिए, लेकिन आप इंडिया की अगर एग्जाम्पल देते हैं तो इंडिया का सिर्फ प्राइम मिनिस्टर उर्दू में तकरीर देता है, बाकी उनकी पूरी एजुकेशन इंग्लिश में है, ठीक है ना। तो ये आप भूल जाए कि विदाउट इंग्लिश कम्युनिकेशन अगर आपका सर्वाइवल, अगर आपने, क्योंकि हम हैं अंडर डेवलप्ड कंट्री, हम फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री नहीं है जहाँ पे हम दुनिया को अपने मतलब इशारों में बोले चले, तो हमें उस लेवल की एजुकेशन और कम्युनिकेशन सीखनी है अगर हमने सिंक करना है उनकी इंडस्ट्रीज के साथ, या अगर काम करना है। जैसे बाबर भाई ने बड़ी सी बात की कि आज मतलब गूगल में अगर होते तो शायद इतने कामयाब नहीं होते, लेकिन एक इनके दिल में एक वो रह गई थी ना। तो मेन चीज ये कि आपको हर चीज को हर टाइम पे ना, तो वही है कि हमारा लर्निंग, ई लर्निंग का जो पूरा प्रोसेस है, आज हमारा जो है जो एंगेजमेंट का प्रोसेस है, तो वो अगर कहीं पे कोई हिच हो जाए, अगर हम यहाँ बोलते रहे और हमारी आवाज आप तक ना पहुंचे, तो क्या आप लर्निंग को प्रिसीव कर सकते हैं। तो दिस इज दी बेस्ट एग्जाम्पल। और बाबर भाई ने तो जिस तरह कहा है कि डिलीवरी मतलब आपकी जो है वो डिलीवरी जो है मैटर करती है, क्योंकि अगर वो आप टूल आप कोई भी यूज करें और वो डिफरेंट वेरी करता है डिफरेंट इंडस्ट्रीज के हिसाब से, मतलब अगर आपके सारे प्रोसेसेस बहुत मतलब मिनिमम टाइम में हो जाएंगे और मैक्सिमम आपकी क्वालिटी और प्रोडक्टिविटी आपकी निकलेगी, तो आप ये देखें ना कि आप किस लेवल पे पहुंच सकते हैं। तो आई मूव फॉरवर्ड दिस टू अगेन हमारे ब्लैक बेल्ट भाई अली भाई। अच्छा आप बिल्कुल, आपने मेरी दिल की बात कर दी है, मेरी दिल की बात कर दी है। अली भाई मैं एक चीज ऐड करना चाह रहा हूँ। अच्छा प्रोसीजर में देखें कि आजकल टीवी पे रोज बताया जाता है हमारे पास कितने वेंटिलेटर्स हैं। अब ये देखें ये किसी इंजीनियर ने बनाया है वेंटिलेटर, और हमारे बाहर से क्यों आते हैं वेंटिलेटर,
दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. हम 50 लाख से 2 करोड़ तक का या 1.5 करोड़ का एक वेंटिलेटर लाते हैं. ये आपके जो MRI मशीनें हैं जो स्कैनिंग करती हैं, इमेज बिल्ड करती हैं मशीनों का, मतलब इनके पीछे अगर आप गौर करें, आप इनका सॉफ्टवेयर कभी देखें, यू विल बी अमेज टू सी कि पुराना सा एक सॉफ्टवेयर है और उसके ऊपर सन माइक्रो सिस्टम चल रहा है, वो सॉफ्टवेयर का काम है. अच्छा ये देखिए कि ये क्यों बाहर से आते हैं. द रीज़न बिहाइंड ऑल दिस थिंग दे आर वेरी प्रिसाइज, क्योंकि वेंटिलेटर के ऊपर या ये जो इमेजिंग की मशीनें हैं जिनके ऊपर ये MRI स्कैन है, इनके साथ ह्यूमन की जिंदगी इन्वॉल्व है, जान जा सकती है अगर किसी की ये सही रिजल्ट ना दे, प्रोसीजर ना दे. मैं एज ए इंजीनियर ग्राफ देखता हूँ ना रोज मशीनों के. मेरी वालदा का लास्ट ईयर हुआ ओपन हार्ट सर्जरी. अच्छा मैं इतफाक से उनके साथ था, क्लोज था. मैं रोज़ उनकी मशीन देखूँ ना, जहाँ वो ओपन हार्ट सर्जरी हुई तो उनके लेफ्ट राइट पे ना बहुत सी मशीनें थी और उस बेड के साथ एक पूरा गैजेट्स का पूरा नेटवर्क था. जब मैंने वो देखा एज ए इंजीनियर तो मेरे दिमाग में ये आया कि देखो मैं तो अपनी मशीन को रीस्टार्ट कर सकता हूँ एज ए कंप्यूटर साइंस. एक मिनट रीस्टार्ट कर ली और फिर चल गई. भाई मसला आ गया, विंडोज रीस्टार्ट कर लो, कोई मसला नहीं, 2 मिनट लगेंगे. कैन दे रीस्टार्ट दीज मशीन्स व्हेन द मशीन इज प्लग इन विद द पेशेंट? दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सो हेयर कम्स द प्रोसीजर इंजीनियर. और मेरा ख्याल है कि क्लियर आंसर है कि हमारी चीज़ें क्यों नहीं बिकती, क्योंकि हमारे चीज़ों में ये एलिमेंट नहीं. बल्कि मुरीद भाई की एक बात है, उन्होंने फिनटेक की बात की है. हमारे यहाँ ट्रांजेक्शन पर आपने बात की है, ट्रांजेक्शन पर सेकेंड. अच्छा मैं अपनी ना वो थोड़ा सा जर्नी के बारे में मुझे कुछ एग्जांपल्स दूंगा. एक टाइम था किसी क्लाइंट ने मांगा जी 800 ट्रांजेक्शन्स पर सेकेंड. यार ये तो बहुत ज़्यादा है. अच्छा मज़े की बात ये है, अब I2C जिस मार्केट में चले गए 800 कुछ भी नहीं है. एक क्लाइंट ने कहा कि 12 बजे मैं एक एक्सेल की फाइल रखूँगा, 1 मिलियन ट्रांजेक्शन 12:01 में हो जानी चाहिए. अब यहाँ तक देखें, यहाँ तक एक्यूरेसी आ गई है. Yes. यहाँ तक एक्यूरेसी आ गई है. बता कि अगर मैं 5 साल पीछे चला जाऊँ, मैं 5 साल पीछे चला जाऊँ तो 800 वाला हमें बहुत ज़्यादा लग रहा था और माशाल्लाह वी वर ऑलरेडी नियर इट. एग्जैक्टली. व्हाई वी मीन आई मेंट I2C क्योंकि मैं आई आल्सो एसोसिएट विद दैट ब्रांड. और अब वो एक अली बाबा ने एक दिन में $32 बिलियन की सेल की है, एक दिन में सिंगल स्टेक. आप उसको अब डिवाइड करें सेकंड्स में. हाँ वो सेकंड्स पे भी करें तो एक सेकंड भी $1 मिलियन से कम का नहीं है. हाँ और बिल्कुल कोई भी ट्रांजेक्शन ऐसी नहीं थी जिसमें आप एक ट्रांजेक्शन पे $1 मिलियन की चीज सेल कर रहे हैं. हाँ अब $2, $4, $5, $8 बिल्कुल. सो स्पेक्ट्रम देखें आप, थोड़ा डिफरेंट है. यू आर वेरी राइट कि अब नंबर पर सेकंड और प्रिसीजन इतनी हो कि एरर का चांस जो है ना वो कहते हैं. एक हम IIT में बात करते हैं कि जी हम आपको 13 सेकंड से ज़्यादा का डाउन टाइम भी देंगे पूरे महीने में. दैट मीन्स 9.9999999 दैट मीन्स के 13 सेकंड्स इन अ मंथ. दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो 13 सेकंड का ऐसा पहले कोई देर है, वी कैन अंडरस्टैंड कि किस लेवल पे ये प्रोसीजर है. I think जो की फील्ड से रेलेवेंट अभी तक बात की है, बहुत सारे बात की IIT से रिलेटेड. प्लीज वकास भाई कैरी ऑन. मैं क्वेश्चन ऐड करना चाहूंगा यहाँ पर. जैसे अली तोसी भाई ने बताया कि कम्प्लेक्स है, अब जब आप प्रॉब्लम को फिक्स करना जाते हैं ठीक है, तो आप कम्प्लेक्स प्रॉब्लम को और कम्प्लेक्स बना देते हैं. तो हमें कैसा माइंडसेट चाहिए कि हम कम्प्लेक्सिटी की तरफ ना जाएं ठीक है. जैसे आपने बताया सर्टिफिकेशन को पॉजिटिव वे में यूज करते हुए हम कम्प्लेक्सिटी की तरफ ना जाएं, हम प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई कर सकें. हमें माइंडसेट अपना इस तरह बदलने की जरूरत है कि सक्सेस इज इन सिंपलिसिटी. व्हाट काइंड ऑफ माइंडसेट वी नीड फॉर दैट? वी नीड टू हैव अ क्लियर माइंडसेट. हमें अपना दिमाग ओपन रखना चाहिए, ओपन रखना चाहिए अपना दिमाग. हमें आसानी की तरफ जाने की देना चाहिए और हमें इस तरीके से जाना चाहिए कि ये जो हम जो सोल्यूशन दे रहे हैं ना अपने लिए नहीं दे रहे, हमें इस चीज़ से निकलना चाहिए कि ये काम हम अपने लिए कर रहे हैं.
हमें इस चीज में आना चाहिए कि हम जिसके लिए कर रहे हैं ना उसके लिए हम कितनी किस तरीके से आसानी करेंगे। जिस वक्त हमारा ये जहन में आ जाएगा ना कि मैं ये काम अपने लिए नहीं कर रहा, मैं दूसरे के लिए कर रहा हूँ, तो उस वक्त वो आसानी आ सकती है। क्योंकि अक्सर होता यह है कि जब मैं अपने लिए कर रहा होता हूँ ना, तो मैं दुनिया जहाँ के सारे कॉम्प्लेक्सिटी जो मैंने सीखे होते ना वो सारे मैंने ठोप देने, मगर जो यूजर है उसको फायदा नहीं होगा। जी मुरीद भाई, आप कुछ कहना चाह रहे थे? नहीं, मैं कह रहा हूँ बिल्कुल आपने सही कहा है, बिल्कुल कि माइंडसेट वाली बात पे कि हमें ये देखना है कि अपने बेसिकली हमारा एंड यूजर जो क्लाइंट है कि उसकी आसानी हम कैसे पैदा कर सकते हैं। माइंडसेट पे हमारे ये होना चाहिए, मतलब देयर आर लॉट ऑफ एग्जांपल इन डिफरेंट इंडस्ट्री, लेकिन क्योंकि आपका बेसिकली एंड यूजर या आपका जो कस्टमर है उसको अगर आपने उससे अगर आप लॉयल हैं तो आप अपने माइंडसेट को, आप वो एम्पैथी वाली जो हमारी एग्जाम्पल होती है कि आप उसके शू में अपना पैर जो है उसके जूते में रख के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसके पेन या प्रॉब्लम को मैं किस आसानी से सॉल्व कर सकता हूँ। क्योंकि देखिए यहाँ पे वही वाली बात है कि मैं दुनिया जहान की मुश्किल अल्फाज लगत बोल के इंग्लिश बोल के मैं लोगों को, लेकिन मैं क्यों इम्प्रेस करूँ? मतलब मेरा सुनने वाला जो है, ठीक है, वो उसको जो लैंग्वेज समझ में आती है या मेरे सुनने वाले को एजुकेशन उसने जिस तरीके से लेनी है मैं उसको उसकी जबान में दूँ, ठीक है ना, मैं उस अपने बस। लेकिन मेन चीज़ ये है कि हमें सबको ओवरऑल एक जेनरिक जो है हमारी जो जुथ है जो इन्वेस्ट इन का वैसे ही मिशन है कि हमारे स्टार्टअप्स हैं जो भी हैं, देखिए इन सबको अगर वो इम्प्लीमेंट करेंगे तो उनकी पिचेस बहुत अच्छी होंगी, उनका माइंडसेट अगर क्लाइंट बेस्ड होगा तो उनका बिजनेस मॉडल बहुत अच्छा डिज़ाइन हो सकता है, और उनका बिजनेस मॉडल ऐसा डिज़ाइन हो सकता है कि कोई भी इन्वेस्टर उसमें से देख सकता है कि आउटकम ठीक है क्या है, रिजल्ट क्या है, इनपुट्स कितना है और कितने उसमें मेरा ब्रेक इवन होगा। तो ये सारे क्या है, सब इंटीग्रेटेड है आपकी ये टेक्नोलॉजी प्रिसीजन इंजीनियरिंग से कि आप हर चीज़ में इम्प्लीमेंट करें एज ऑफ लाइफ। जैसे टेक्नोलॉजी जो है वो सिंप्लीफाई करती है, मतलब हम समझते थे जब एप्पल बना रहा था तो लोग उसको कहते थे कि यार मतलब ये क्या है, तो इतनी मुश्किल, लेकिन वो कहता था कि जो है टेक्नोलॉजी सिंप्लीफाई, स्टीव जॉब कहता था कि कनेक्टिंग द डॉट्स, तो वो है कि सिंप्लीफाई। हम टेक्नोलॉजी में जितना बाबर भाई ने बोला है ना कि हम किस अच्छे तरीके से हम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में हम उस लेवल पे जाएंगे, हमारे वेंटिलेटर जो है वो सही बात है, अब मेड इन पाकिस्तान वेंटिलेटर अगर कहीं लिखा होगा, मतलब मैं सही बात है मैं आपको दावे से कह सकता हूँ शायद मैं और आप में से कोई अपने किसी भी लव वन को कहेंगे नहीं यार मेड इन पाकिस्तान वाले वेंटिलेटर पे ना लगाओ, मतलब दिस इज रियली अ सीरियस इशू, एक सीरियस प्रॉब्लम है। तो मतलब मेन है कि हमें उस लर्निंग पे लेवल पे लेके जाना है कि हम वाई नॉट चाइना की आप एग्जाम्पल देखें, रशिया से किस तरह उसने टेक्नोलॉजी को माइग्रेटेड करके किस तरह R&D पे और अच्छे तरीके से किया है। और अली भाई बता रहे हैं ठीक है कुछ चीज़ों में हम बहुत अच्छे हैं, लेकिन अब कोविड के बाद हमें शायद अब इस चीज़ पे सोचना है कि हमें लोकलाइज चीज़ को और प्रिसीजन इंजीनियरिंग के साथ मिला के किस अच्छे तरीके से, अली भाई जैसे एक्सपर्ट है, बाबर भाई जैसे एक्सपर्ट को मिला के हम इस इकोसिस्टम में हम R&D में बहुत अच्छे लेवल पे जा सकते हैं। डिफेंस में हमारे मुझे पता है, मुझे भी पता है कि एक दो स्टार्टअप के साथ मैं काम कर रहा हूँ कि वो रडार डिजाइनिंग में किस आगे लेवल तक चले गए हैं कि उस चीज़ को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन एक नॉर्मल लेमैन इंडस्ट्री में हम क्यों इस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करते? हमें वहाँ भी माइंड सेट को उस लेवल पे लेके जाना है कि हमारे सिविलियन, हम कह लें अगर हम माइंड सेट, मतलब मेरा कहने का मतलब ये कि जो लेमैन माइंड सेट है उसको थोड़ा सा हमें एक लेवल अपग्रेड करना है, एजुकेट करना है। और यही इन्वेस्ट इन, यही खुर्रम भाई और ये हम सारे जो बैठे हुए हैं वही हम इसलिए, मतलब ये सुबह 2 बजे से लेके दोपहर रात 10 बजे तक सब लोग किस लिए बैठे हुए हैं, मतलब मैं कहता हूँ आप लोग सीरियस लें इस चीज़ को, जो सुनने वाले हैं जो देखने वाले हैं, आप शायद एक दिन नेटफ्लिक्स या 3 दिन मिस कर दें, लेकिन जो यहाँ से आपको एजुकेशन मिल रही है ना, जो लाइव आप क्वेश्चन आंसर के बगैर आपको आंसर मिल रहा है, तो वो आपकी लाइफ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल, बहुत अच्छे पॉइंट्स अभी मुरीद भाई ने भी कवर किए हैं और मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह बात की है। रिसेंट रिसर्च जो मैं भी कर रहा था, बल्कि आई वांट टू ऐड दैट वन, दैट हम लोगों के पास एक एडहॉक नेटवर्क का एक कॉन्सेप्ट होता है, इसमें कह लें आप टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, उसमें अब जो लेटेस्ट कंसेप्ट चल रहा है दैट इज ऑफ द फेनेट्स,
flying ad hoc networks हैं और या एग्जैक्टली फ्लाइंग ad hoc. उसके अंदर अब हम लोगों के पास ये है कि हम लोगों के पास UAVs जो हैं जिनको या कॉमन लैंग्वेज में कहा जाता है ड्रोन्स, दे आर सेल्फ कम्युनिकेटेड, यानी उसको कोई बंदा कंट्रोल नहीं कर रहा होता कि जिस रिमोट के साथ कंट्रोल कर रहा है, दे आर सेल्फ फ्लाइंग और वो आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करके देयर इज अ कंप्लीट नेटवर्क एंड स्वैम और वो उसके अंदर मूव कर रहे हैं. अब वो लोग मेजॉरिटी जो यूज होता है इन द मिलिट्री सेंसेस, दे आर यूज्ड इन द ऑन द बॉर्डर्स एंड ऑल दीस पॉइंट ऑफ व्यूज. उसमें रिसेंट एक में रिसर्च पढ़ा था दैट दे आर सो मच एक्यूरेट प्रिसाइज एट दिस टाइम कि अगर आपके पास डाउन हो जाता है सडन बीच में से एक नेटवर्क में से एक यूएवी डाउन हो जाता है तो बाकी जितने वो आपस में मिलकर डिसाइड कर लेंगे यार आप इस एरिए को कवर कर लो, आप इस एरिए को कवर कर लो, अगेन वही चीज़ आप कवर कर जाएंगे. लेकिन स्टिल हम लोग इस चीज़ के ऊपर अभी भी रिसर्च कर रहे हैं. दिस मीन्स कि प्रिसीजन और एक्यूरेसी जो है ये इम्प्रूव हो सकती है विद द पैसेज ऑफ टाइम, क्योंकि इसका मेन डेफिनेशन ये है कि आपने चीज़ को विद द पैसेज ऑफ टाइम मिनिमम रिसोर्सेज के साथ बेस्ट क्वालिटी प्रोवाइड करनी है. लाइक क्वालिटी इंश्योरेंस इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है. फिर डिजाइनिंग है हमारे पास, मैन्युफैक्चरिंग है, मेट्रोलॉजी है, देन वी हैव द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी इसमें आ जाती है, मोल्डिंग है हम लोग के पास, प्लास्टिक मोल्डिंग जो है हम लोग के पास. और फिर जिस तरह टाइम के साथ साथ सॉफ्टवेयर अब डिवेलप हो रहे हैं, लाइक इफ आई एम सिटिंग हियर आई कैन डिजाइन एनी ऑफ एंटीना, एनी ऑफ दिस नेटवर्क्स, एनी वेस्ट में मैं किसी के लिए भी डिजाइन कर सकता. लेकिन उस सब चीज़ के अंदर फिर दोबारा वही बात आ जाती है प्रिसीजन की, उसके लिए फिर आपको सिमुलेशंस करनी पड़ती हैं, तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा. जैसे अभी मुरीद भाई ने भी यही बात की है सर ने कि ज़्यादा हम लोगों को कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहिए इस थिंग को, बट आई थिंक इन एवरी फील्ड दिस थिंग इज दैट्स वेरी नेसेसरी. हाँ जी बिल्कुल, आप कोई शक नहीं है, कोई बात शक नहीं है, बल्कि आपकी बात से ना मुझे सिर्फ एक चीज़ याद आ रही थी कि जो आज हम टेक्नोलॉजी एक्सपीरियंस कर रहे हैं ना, वो मिलिट्री ने किसी ना किसी स्टेज पे कोई 50 साल पहले वो टेक्नोलॉजी यूज़ की है, और दैट्स एग्जैक्टली हाउ इट ट्रांसफर्स फ्रॉम मिलिट्री टू सिविलियन यूज़. आज जो मिलिट्री यूज़ कर रही है, हो सकता है हम 10 साल 20 साल बात करें, क्योंकि बात ये पूरा इकोसिस्टम डेवलप होना होता है उसके लिए, उस टेक्नोलॉजी को मेन स्ट्रीम लाने के लिए पूरा इकोसिस्टम डेवलप होना होता है, जो कि शायद आप नॉर्मली नहीं हुआ होता. तो ये बड़ी खूबसूरती है इसकी, और हमारे भी बहुत हो रही है. सच्ची बात पता है क्या है, हमारे यहाँ भी बहुत हो रही है, और बाज़ औक़ात ये टेक्नोलॉजी सुपीरियरिटी की वजह से, छोटे छोटे चीज़ों की वजह से हम बहुत बड़े विद इन द मिलिट्री सेक्टर बहुत बड़े लीप्स क्रॉस कर जाते हैं. आप लोगों को पता नहीं, याद होगा कि नहीं होगा कि 2006 में मैं उस वक्त इंग्लैंड में था, तो किसी ने सैटेलाइट गिरा लिया था. अमेरिका को रशिया को समझ नहीं आया कि ये हो क्या गया, ये तो हमने आपस में 1985 में ट्रीटी की थी कि हमने ये हरकत नहीं करनी दोबारा ज़िंदगी में. ये किसने किए, ना तुमने किए ना मैंने किए, तो किसने किए? बाद में पता चला जी कि चाइना ने किए. आप सिर्फ ये सोचें मैं आपकी शायद थोड़ा डिफरेंट हो, कम अज़ कम उस वक्त जब हम डिफेंस इंडस्ट्री में बात कर रहे थे, 2007 में आई यूज्ड टू वर्क विद द वेस्टर्न डिफेंस इंडस्ट्री, तो 2007 में तो हम बात करते थे कि यार ये तो हम सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर पे आ गए, आप सेटेलाइट गिरा दे पीछे रह के जाते अन्य हो गए सारे. सच्ची बात है, आपने सेटेलाइट गिरा दिए किसी मुल्क के, तो ये तो आपका अमरीका बहादुर भी गया. अनलेस दे हैव नाउ दे मस्ट हैव एक्चुअली कम अप विद समथिंग एल्स, कि अगर वो फेलियर हो जाता है तो व्हाट बी नेक्स्ट थिंग. अब तो इतने साल हो गए हैं, मगर आपसे ये लीप्स कितने हो जाते हैं टेक्नोलॉजी की इनोवेशन पे, और टेक्नोलॉजी के लेने की वजह से, और प्रिसीजन की वजह से. अब सारी बात है यार, ज़मीन से लेके अगर उसने एक सेटेलाइट गिराना है जो ऊपर है, कितनी को प्रिसीजन चाहिए होगी भाई उसकी, और कितने वेरिएबल्स होंगे उसके, रस्सी तो नहीं डाल रही, कोई टेक्नोलॉजिकल टेस्ट करना होगा, मैकेनिकल को इलेक्ट्रॉनिक्स को और आई टी को, तीनों डिवाइसेस को मर्ज करके, तीन डोमेन्स को मर्ज करके एक नई फील्ड जनरेट की है जो आज रोबोटिक्स के अंदर राज कर रही है. तो ये जो मर्जिंग है इनके थ्रू वी कैन आई थिंक towards the accuracy as well as innovation to saath chalegi,
अच्छा एक और बड़ी मज़ेदार चीज़ इस वक्त चल रही है, दैट इज प्रिसीजन मेडिसिन और बेस्ड ऑन डीएनए। यूएस में इसका इनिशिएटिव आज से कोई 5 साल पहले लिया गया था, और प्रिसीजन मेडिसिन ये है कि दे टेक योर डीएनए टेस्ट ऑन योर डीएनए, दे डिसाइड व्हाट मेडिसिन यू विल टेक। लेकिन उस डीएनए टेस्ट से लेकर उस मेडिसिन की डिसीजन तक सारा प्रोसेस जो है मैनुअल नहीं है, इट्स प्योरली कंप्यूटराइज्ड। दे आर यूजिंग मेन कंप्यूटर्स जो कि उस मिलियंस ऑफ वो कहते हैं कि ऑल्ट्रेशंस करके वो पूरा डेटा साइंस की बेस पे वो सारी प्रिसीजन मेडिसिन करते हैं। तो मेरा सिर्फ कहने का मकसद ये है कि जो हमारी फील्ड है ना सॉफ्टवेयर, बाय द वे इसकी हर जगह डिमांड है, खाली वेबसाइटें बनाने पे डिमांड नहीं है। नहीं, बिल्कुल साइज होना चाहिए। ईआरपी हम कह सकते हैं 40 साल पुरानी गेम है, चले जी हम दुनिया से पीछे हैं। मैं आपको एक मजे की बात बताऊं, 2017 में मैंने एक अमेरिकन कंपनी के साथ मेरी कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट हुआ, मेरा स्टार्टअप है छोटा सा, मेरे एक दोस्त का बेसिकली स्टार्टअप का हुआ और मुझे उसने सबमिट किया। अच्छा उन्होंने ना जर्मन एक रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन का एक सॉफ्टवेयर है उसकी सर्टिफिकेशन करवाई कि जी ये करोगे तो तब काम मिलेगा। तो मैं कहा यार ये क्या सूढ़ी पड़ गई, 20 साल लगा के पहले ये और सर्टिफिकेशन कह रहा है। खैर वी वेंट थ्रू दैट सर्टिफिकेशन मी एंड माय होल टीम और देयर रिक्वायर्ड नंबर वाज 100% नॉट लेस देन दैट, दो दफा पड़े मुझे एक्यूरेसी। अच्छा जब हमने वो टेस्ट पास किया 100% नंबर लिए, आफ्टर 1 month आई केम टू नो कि भाई ये किया क्यों, मुझे ये समझ आ गई कि व्हाट दे रियली वांट टू अचीव। वो काम था बॉट्स का, ये जो सॉफ्टवेयर बॉट्स है ना आपके रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन, कि बॉट्स को किस तरह आपने कंट्रोल करने और आपने उनको लर्न करवाना है। वो इत्तेफाक से मुझे 2017 में मौका मिला करने का, मिड 2017 में उसके बाद काम किया। लेकिन उसके बाद एक नई दुनिया खुली कि दुनिया के अंदर जो चीज़ें हो रही हैं ना वो हमारे थॉट से बहुत आगे, अगर हमने वाकई उस जगह खड़े होना है तो हमें उस जगह जा खड़े होकर सीखना पड़ेगा। तो मैं चाहूँगा कि हम स्टार्टिंग में तो बिल्कुल सादे अल्फाज से स्टार्ट करें, लेकिन नीश भी हमें कायम कर दी है ना, जब तक नीश नहीं होगी हमारी तो हम फिर लड़ते रहेंगे आपस में, वो बड़ा मुश्किल है क्योंकि अभी राह कुछ नहीं है, बजट भी आ गया, चीज़ें आ गई हैं। पॉलिटिकल टॉपिक्स पर बात नहीं करना चाहता, बट यू नो ऑल ऑफ यू नो बेटर देन मी कि देयर आर सो मेनी चैलेंजेस। हमें इन चैलेंजेस को हल करने के लिए ना एक छोटा सी मिसाल देता हूँ। पॉवर्टी साइकिल एक बड़ा मज़ेदार साइकिल होता है कि एक बंदा एक काम कर ही जा रहा है और एक साइकिल में फंसा रहा है, वो डेली वो काम करता है लेकिन उसकी इनकम उससे ज़्यादा नहीं बाहर जाती। अच्छा मेरे एक मेंटोर हैं, बहुत सीनियर हैं, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, PhD डॉक्टर हैं आजकल कनाडा। उससे मैंने ये सवाल किया कि सर ये पॉवर्टी साइकिल का क्या तरीका है, इसको किस तरीके से हल किया जाए। तो उन्होंने मुझे कहा कि देखो ये सीधे तरीके से तो हल नहीं होगा, इस साइकिल को ब्रेक करना पड़ेगा और ब्रेक करने के लिए यू नीड टू पुट एक्स्ट्रा एफर्ट्स। क्या हैं मेरी नज़र में, मैंने पूछा जी मैं क्या करूँ, उन्होंने कहा बेटा अपना स्किल इन्हांस करो, जो आता है ना उसके अंदर एडिशन करते जाओ डेली। और मैं इत्तेफाक से उससे पहले से थोड़ा सा मुझे आदत थी कि 8 घंटे की नौकरी कर ली, चलो यार 2 घंटे कोई वही चीज़ें देख लो जो दिन को काम किया जहाँ फंस गए थे, शाम को देख लेते हैं। कंप्यूटर ही है ना, कोई किताब तो नहीं खोलनी, एक कीवर्ड से सर्च करना है, मोबाइल पे सर्च करना है। सो ये जो हमारे हाथ में ना इस वक्त, दिस इज ट्रूली अ पावर इन आर ओन हैंड्स। मैं मुरीद अली, हम तीनों 98 से पुराने, मतलब ये कि गूगल नहीं ईजाद हुआ, गूगल नहीं आया, तो हमारे लिए शायद हमारी दाढ़ियाँ बाल सफ़ेद हो गए हैं, तो कोई कहे कि यार तुम क्या बंदे हो तुम्हें समझ नहीं आती, तो शायद हम कह सके यार मैं तो पुराना हूँ मुझे इन चीज़ों का पता नहीं है। लेकिन जो आज की जनरेशन है अगर वो ये कहे कि जी मुझे समझ नहीं आती इस बात की, व्हाट शुड आई डू, तो दिस इज वेरी स्ट्रेंज एंड वेरी बैड। मेरे कागजों में इसकी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है क्योंकि हमारे हाथ में ये जो मशीनें उठाई हैं जिससे हम बात कर रहे हैं, वी कैन जस्ट पुट सम कीवर्ड्स एंड सर्च आउट व्हाटएवर यू वांट टू सर्च। सो दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग फॉर अस और मेरा ख्याल है कि इसका दौर, और ये भी अगर हम
अजीब हो रही थी। नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं बाबर भाई आप, क्योंकि मतलब हम, मैं हमेशा कहता हूँ कि वी आर दी जनरेशन ऑफ सरप्राइजेस, ठीक है ना, कि हमारे सामने तो मतलब टीवी आया, फिर एलसीडी आया, फिर पहले वो मोबाइल होते थे, फोन आया, मोबाइल आया, हाँ, तो मतलब हम तो वाकई सरप्राइजेस की जब तब है, लेकिन आज की जनरेशन के लिए आपने थोड़ा बहुत अच्छा मैसेज दिया है कि अब गुजारा नहीं है। अगर आप स्किल सेट की बात कर रहे हैं कि मुझे अगर 4 स्किल सेट आते हैं तो कोई कंपनी के लिए अगर वैल्यू एडिशन है उसको 5 स्किल सेट आते हैं तो मुझे वो फौरन रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। और अब कोविड के बाद तो हमारे पास कोई एक्सक्यूज बचा नहीं है, क्योंकि देखिए कोविड के बाद अगर अब आप देखें ना कि अब एवरीबडी इज इक्वल, मतलब मिर्जा अली भाई बड़ी अच्छी बात करते हैं कि एवरीबडी इज इक्वल और अनइक्वल जो है, अब अगर वो एक चूचू की मलिया में भी अगर एक बंदा बैठा हुआ है और अगर एक न्यूयॉर्क में बंदा बैठा हुआ है, दोनों के पास टेक्नोलॉजी टूल है, ठीक है। अब उसने किस तरीके से अपनी लर्निंग को, मशीन लर्निंग कह रहे हैं उसको, इनहांस करके अगर उसने रिप्रेजेंट नहीं किया, ठीक है ना, वो सॉफ्टवेयर अब देखें ना, अब टच बेस्ड चीजें, अब नेक्स्ट आपका क्या है, नेक्स्ट आपका अब कोविड के बाद जो है आपका ये कि आप, अब आपने छूने से तो मना कर दिया है सोशल डिस्टेंसिंग, एक एक हाँ, अब आपने उसको अगर अब देखें ना, अब आप उसको देखें, आप लिंक्डइन पे मास्क अब देखें किस लेवल के आगे, जो आपको ऑक्सीजन भी दे रहे हैं, जो फिल्टर भी दे रहे हैं, और साथ में आपको टेक्नोलॉजी अपडेट भी आपके साथ है, आपकी हार्ट बीट सब बता रहा है, ये टेक्नोलॉजी आ चुकी है। और अब ये देखिए ना, मैं मतलब इंटरनेशनल मैंने ट्रेवल किया, एक एयरपोर्ट कतर का एयरपोर्ट सेल्फ चेक इन सेल्फ चेकआउट एयरपोर्ट था, मतलब आप ये देखें देयर इज नो ह्यूमन इंटरेक्शन, ये जो मुझसे सवाल पूछे, हाँ ओ भाई किधर जा रहा है, हाँ भाई तेरा वीजा असली है कि नकली है, वो मशीनें मतलब वो मतलब मुझे यकीन करे इट टुक मी ऑलमोस्ट 2 मिनट्स, ठीक है, टू प्रिंट इट आउट भाई, मतलब ये देखिए ना इस लेवल को, अब वही है कि ह्यूमन एरर, अब नेक्स्ट तो अब ये देखिए ना कोविड के बाद जो अब अली भाई को पता है जो सर्टिफिकेशन आने वाली है, चाहे वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है जो कोई इंडस्ट्री है, कि उसमें प्रिसीशन वो इस लेवल की होगी कि विदाउट ह्यूमन टच जो है मैं किस तरीके से, आप देखें ना एटीएम के लिए मौत आ गई है ना, तो आप मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू आप जो है वो अपना कैश निकाल रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, तो डाउन टाइम जैसे ना आपने बाबर भाई ने बताया था, डाउन टाइम जितना जो है हम SLA साइन अप करते थे 0.001 डाउन टाइम पे, ठीक है, इंडस्ट्रीज के साथ, तो उस SLA की सारी चीजें क्या है, और ये जो हम लोग ठीक है फॉर्चुनेट लकीली बाहर से होके आ गए, लेकिन जो यहाँ बैठा हुआ है उसको हम बैठे बैठाए बाहर की दुनिया दिखा रहे हैं, तो आप अपने माइंडसेट को खोलें इसको कि अगर मैं अब रहता हूँ चूचू की मलिया में या फैसलाबाद या कहीं रहता हूँ, अगर मैंने उस चीज़ को अडॉप्ट नहीं किया, अब देखिए ना टेक्नोलॉजी का इसी यूट्यूब का इस्तेमाल करके कोई डॉलर्स कमा रहा है और कोई जो है वो डॉलर्स गंवा रहा है, ठीक है ना, तो दिस इज ये जो टूल्स हैं, इन टूल्स को, टेक्नोलॉजी टूल्स को हमने इम्प्लीमेंट या अपने एफिशिएंसी के लिए किस तरह इस्तेमाल करना है, दिस इज टोटली सिंक विद आवर माइंडसेट, और दिस इज व्हाट आई कैन ऐड माय टू सेंट्स आगे अली भाई ओवर टू चंद्र जी। मेरे ख्याल से घंटे का टाइम था और घंटा ऊपर हो गया, तो आप लोग बताएं क्लोजिंग। आई जस्ट वांट जी बकास भाई जी आप ऐड करें, मैंने कहा हमारा टाइम था 1 आवर का, वो कंप्लीट हो गया, ठीक है, बड़ा इंफॉर्मेटिव सेशन था आप सबके साथ, अल्हम्दुलिल्लाह आई लर्न अ लॉट फ्रॉम ऑल ऑफ यू, मैं थैंक्स कहूंगा अगेन आप सबसे, आप अपने ऑडियंस के लिए जो ऐड करना चाहते हैं काइंडली वो आप ऐड करते हैं, ऑडियंस को क्या आप कहना चाहेंगे द लास्ट वर्ड्स। आई वांट टू ऐड समथिंग के जितना रन करें आप, मैं बस एक पॉइंट कहना चाह रहा हूँ कि जिस फील्ड से भी रिलेटेड आप लोग हैं, मैंने अभी तक स्टडी किया हुआ है, पास ये रिमाइंड बन जाता है कि यार आई वाज अ केमिकल इंजीनियर तो मैं कैसे आईटी को सीखूंगा, मैं कैसे मूव करूंगा प्रोग्रामिंग की तरफ, या आई एम अ टेक्सटाइल इस साइड, बट आई बिलीव कि आप किसी भी कोर्स से हैं, किसी भी फील्ड से हैं, किसी भी साइड से हैं, जस्ट अपनी फील्ड को लें और उसके अंदर जो एक चीज़ आपने लर्न करनी है दैट इज़ कोडिंग एट दिस टाइम, प्रोग्रामिंग कह लें, कोडिंग कह लें, उसके बगैर इस वक्त कोई भी फील्ड आपकी एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी, क्योंकि आगे जो 4th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हमारे पास बल्कि स्टार्ट हो ही चुका है, ओवरऑल द वर्ल्ड हम ज़रा पीछे हैं और इसके बाद और ज़्यादा स्पीड अप हो जाएगा, तो
इन सब चीजों के अंदर द बेसिक थिंग इज द कोडिंग. पाइथन है हमारे पास और चीजें हैं, बिकॉज टाइम नहीं है तो हम लोग ज्यादा डीप नहीं जाते. तो कोडिंग एक ऐसी चीज है, कोई भी एक लैंग्वेज आप ले लें जो आपको बेटर लगती है, उसको लर्न करें और उसको अपनी फील्ड के साथ इंटीग्रेट करें टू एग्जिस्ट इन द वर्ल्ड. दिस इज व्हाट आई वुड लाइक टू ऐड एट द लास्ट. ओवर टू यू कला. थैंक यू सो मच फ्रान. I would like to add the points of our distinguished guest because of Babar ne kaha, sir kisi ne kaha, sir Mreed ne kaha ki humme apne aap ko ab jis tarah bataya na ki ab wo gap khatam ho gaya jo pehle industry tha ki wo koi New York mein baitha hai ya koi idhar baitha hai, ab wo gap khatam ho gaya aur ab jo survival hai wo usi ka hai jo digitalization ki taraf jayega, jo apne aap ko jo hai wo exist karwayega kisi na kisi platform ke upar. जब अपने स्किल्स को इन्हेंस करेगा, अपने स्किल्स के अंदर रहते हुए सर्टिफिकेशन करेगा, इससे हमारे पास बहुत अच्छा टाइम है अपने स्किल्स को इन्हेंस करने का और अपने आप को जो है ना वो जिसे कहते हैं ना जिसे हमारा टॉपिक भी प्रिसीन रहने का, अपने आप को प्रिसाइज करने का कि आपकी फील्ड कौन सी है, क्योंकि मल्टीपल फील्ड के अंदर भी आप काम कर सकते हैं लेकिन अगर आप किसी फील्ड के ऊपर प्रिसाइजली रहेंगे तो आई गेस के आपका जो है वो सर्वाइवल का चांस बहुत ज़्यादा, खासतौर पर पोस्ट कोविड या प्री कोविड, तो आपका सर्वाइवल के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप जो फील्ड. And that's all from my side. Thank you so much for having me, Vikas bhai. Over to you, sir Tusi. Bapar bhai, आप कुछ ऐड करना चाहते हैं? अच्छा, मैं तो थोड़ा सा फिलोसफिकल बात करना चाहूँगा. बात ये है कि पीछे रहने के खौफ की वजह से मेहनत मत करें, आगे बढ़ने के शौक की वजह से मेहनत करें भाई. सीधी सी बात है, मुझे तो ये समझ आई है बड़ी मुश्किल से कि पीछे रहने के खौफ के चक्कर में ना मैं आप पांचों की टांगें खींचूंगा और ख़ुद भी पीछे रह जाऊंगा, लेकिन अगर आगे बढ़ने का शौक होगा तो मैं इस बात से नहीं डरूंगा कि आप कहाँ जा रहे हैं. तो मेरा ख्याल है कि हमें ना अपनी जनरेशन के अंदर ये इम्बेड करने की ज़रूरत है कि दूसरों के भले में अपना भला तलाश करें, अल्लाह ताला आपका भला करेगा, और कोशिश करें कि जो थोड़ा बहुत आता है उसको इस ज़रूर इस सूरत में शेयर करें, कोई वीडियो शीडियो बनाएँ, कोई ब्लॉग लिखें ताकि हमारी चीज़ें शेयर हों. और दूसरा बहुत इम्पॉर्टेंट है, अगर आपने वाकई फोकस करना है कि मैंने बाहर जॉब लेनी है, मिसाल दे रहा हूँ, तो बाहर वाले को दिखाएं ना कि हु द हेल आर यू, व्हाट यू कैन डू फॉर देम एंड व्हाट इज़ द वे इज़ कि यू शुड लर्न समथिंग, शेयर समथिंग ऑन इंटरनेशनल ब्लॉग. और ब्लॉग की लाइफ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है. मेरा 12 साल पुराना लिखा हुआ ब्लॉग आज भी सर्च में आता है, लेकिन उसके अंदर इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर नॉलेज होना चाहिए. दिस इज इम्पॉर्टेंट. तो बस ये मेरा एक छोटा सा मैसेज है. थैंक यू. थैंक यू बाबर भाई. थैंक यू दीप भाई. आप कुछ ऐड करें? मैं भी जैसे बाबर भाई ने कहा, फिलोसफिकली होता है हमेशा मेरा, मैं हमेशा जो है ना इकबाल के उस शेर पे कहता हूँ कि अपने आप को, अपनी फलसफा हयात को तलाश करना चाहिए कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है. और बाबर भाई ने बड़े अच्छे से बोला कि वो खुदी जो है, हम चाहे वो रिलीजियस है चाहे वो दुनियावी है, उसको हमने तलाश करना है उस लेवल को, पीक मैक्सिमम प्रोफेशनल पीक पे, कि लोग हमसे या दुनिया हमसे या लक हमसे जो है ना, जैसे देखिए ना आप, जिसकी खुदी थी उसने फेसबुक बनाया, उसने एप्पल बना दिया, उसने ट्रिलियन डॉलर्स कंपनीज बना दी. तो अब आप अपने अंदर झांके कि मेरी वो खुदी क्या है, मैं उस लेवल पे पहुंचू कि लोग मुझे पहचाने और मैं लोगों के लिए काम कर सकूं. दिस इज माय एक्सीलेंट. वेरी वेल, अमेजिंग. नो आई कम टू तोसी भाई, आप ऐड करें. हां जी, मेरे बेसिकली अब कॉम से एक अपील है. जी जी, मेरी कॉम से अपील है कि अपने स्किल सेट एनहांस कर लो, मेहनत करो और बेहतर हो अपने कल से, अपना आज बेहतर करो. और मनोसलवा का वादा अल्लाह ने सिर्फ यहूदियों को एक खास टेन्योर में किया था, अब उसके अलावा अल्लाह ने उसके अलावा किसी को नहीं किया, और उस कम से कम हमें पता नहीं है, और हमें भी अल्लाह ने कहीं लिख के नहीं दिया हुआ कि हमने सरवाइव करना है. हमने सर्वाइवल के लिए लड़ना है, और हमने सर्वाइवल के लिए हमने बेहतर करना है. और हमने जिस तरह बाबर भाई ने कहा है ना, किसी को खींच के नहीं हमने ऊपर आना, हमने साथ ले के ऊपर जाना है. yes. पाकिस्तान बेहतर होगा तो मैं भी बेहतर होऊंगा. पाकिस्तान बेहतर होगा तो मैं भी बेहतर होऊंगा. और पाकिस्तान बेहतर नहीं होगा तो फिर वही बात है कि आप फिर
10 मुल्कों के साथ बैठे होंगे मीटिंग में, और आप इकॉनमी के सबके इकॉनमी को आप देख रहे होंगे, आपको पता चलेगा जी वियतनाम आपसे आगे, पता चलेगा वियतनाम फिलिपाइंस की इकोनॉमिक हेल्थ ज़्यादा है, आपको फिर पता चलेगा कि बाकी दुनिया के एक्सपोर्ट्स कैसे हैं, आपको पता चलेगा बाकी दुनिया के इकोनॉमिक हेल्थ कैसे हैं। तो बेसिकली हमें सबको अपलिफ्ट करना है, और हमें इंतजार करने की जरूरत नहीं है, हमें इंतजार करने की जरूरत नहीं गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट के इंतजार करने की, हमने खुद मेहनत करनी है, फिर ये सारा मिल के, ये सारा मिल के हम ऊपर जाएंगे, बेहतर होंगे इंशाल्लाह। जस्ट वाइंड करूंगा यहाँ पर, जैसे सब गेस्ट ने बताया कि हमें स्टार्ट करना है फ्रॉम राइट नो, वी हैव टू एनहांस आवर स्किल सेट ताकि हम आगे बढ़ सकें, हमारा पाकिस्तान आगे जा सके। जज़ाकअल्लाह, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। Pakistan is a country with great potential. Now Pakistan, in my opinion, is ready. Right now is the best time for investors to come to our country. Now Pakistan's stock market is booming. Stock prices are at their highest level ever, and investments are pouring in. Spending more than $50 billion on energy and infrastructure in Pakistan.